हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अनु और अनु जायका में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं जो रेसिपी आप लोग के लिए लेके आई हूं वो बहुत ही स्वादिष्ट और खाने में बड़ा मज़ेदार लगता है। वो है वेज बिरयानी। तो आज हम बताएंगे कि किस तरह से वेज बिरयानी बनानी है और इसके लिए कुछ इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। इसके लिए लंबे कटे कटे प्याज हैं, जो 2 प्याज मैंने बड़े बड़े काट लिया है। छोटे छोटे चॉप्ड ऑनियन भी हैं जो मुझे फ्राई करने समय यूज़ आएगा। ये थोड़ा सा अदरक, लहसुन और थोड़ा सा मैंने मिर्च भी इसमें डाला है। आप मिर्च नहीं भी डाल सकते, ये ऑप्शनल है। आप अदरक और सिर्फ लहसुन का पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ी सी पनीर, धनिया पत्ता, थोड़ी दही और वेज बिरयानी है तो ये वेजिटेबल सारे रहेंगे। और ये 2 खड़ी मिर्च है जिसको हल्का सा हम चीरा लगाएंगे, वो भी ऑप्शनल है। अगर आपको यूज़ ना करना हो तो आप स्किप कर सकते हैं। और ये है कुछ खड़े मसाले और ये कुछ पिसे मसाले हैं। तो आइए हम लोग बनाते हैं। लेट्स स्टार्ट। तो फ्रेंड्स, इसके लिए सबसे पहले हम ये गैस को जलाएंगे। इसका फ्लेम जल गया है। अब इस फ्लेम पे मैं ये कढ़ाई चढ़ा रही हूँ। अब इसमें थोड़ा सा मैं ऑयल डालूँगी। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि ये कढ़ाई गर्म हो गया है। अब इसमें हम थोड़ा ऑयल डालेंगे। इसमें ऑयल हम थोड़ा ज़्यादा डाल रहे हैं क्योंकि इस ऑयल में हमें सबसे पहले प्याज को अच्छे से फ्राई करना है। तो ये जो मैंने लंबे लंबे कटे हुए जो अनियन रखे हुए हैं, इस अनियन को हम डालेंगे और फ्राई करेंगे। लेकिन पहले इसके लिए मेक श्योर कि ये तेल जो है कढ़ाई में ये पूरी तरह से गर्म होना चाहिए। अगर कम गर्म है तो पहले गर्म कर लें, फिर इस प्याज को डालें। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं ये तेल काफ़ी अच्छा से गर्म हो गया है। अब इसमें हम प्याज को डालेंगे। अगर आप तेल ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं तो आप एक बार में भी पूरा प्याज को फ्राई कर सकते हैं। और अगर आप बहुत सारा तेल नहीं एक बार में यूज़ करना चाहते हैं तो आप 2 बार में इसको फ्राई करें। तो इस तरह से फ्राई करेंगे। इसको डार्क ब्राउन होने तक इसको फ्राई करेंगे हम। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये जो प्याज है काफ़ी अच्छे से डीप ब्राउन हो चुका है, जो गोल्डन ब्राउन होना चाहिए। ये अगर थोड़ा सा आपको ज़्यादा ब्राउन लग रहा है तो घबराएं नहीं, क्योंकि जब हम इसे निकालेंगे प्लेट में तो ये इसका कलर थोड़ा हल्का हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ब्राउन करके हमने प्याज को गोल्डन ब्राउन करके निकाल लिया है। अब बारी है इन खड़े मसालों को डालने की। तो इन खड़े मसालों में तेज़पत्ता है, ये बड़ी इलायची जिसको मैंने थोड़ा सा दबा करके कूट लिया है, मतलब पूरी तरह से क्रश नहीं किया, हल्का सा इसको दबने के लिए बस इतना किया है। ये है शाही जीरा, ये है जीरा, थोड़ी सी जावित्री और थोड़ा सा दालचीनी। और ये वाला भी जो मसाला है, खड़ा मसाला, ये बहुत अच्छा लगता है बिरयानी में, अच्छा टेस्ट लाता है। वैसे आप मुझे कमेंट करके बताएं कि इस मसाले को किस नाम से बोलते हैं। तो अब हम इसको डालेंगे। अब बारी है इस चॉप्ड ऑनियन की। अब ये इसमें जाएगा। अब इसमें जाएगा ये हरी सब्जी। थोड़ा सा भून लेंगे। इसे थोड़ा सा हम ऐसे चलाएंगे। तो फ्रेंड्स 2 मिनट इसको भूनने के बाद थोड़ा सा अदरक, लहसुन और मिर्ची का पेस्ट है। मिर्ची इसमें ऑप्शनल है, आप सिर्फ
लहसुन मिर्ची का पेस्ट का भी यूज़ कर सकते हैं। फिर इसको थोड़ा मिलाएंगे सब्जियों के साथ में और लो फ्लेम पे हम इसे ढक के पकाएंगे। सो फ्रेंड्स, इसको 5 मिनट इस तरह धीमी आंच पे लो फ्लेम पे मैंने पका लिया है। अब है मसालों की बारी। तो इसमें मैं थोड़ा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालूँगी, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला और थोड़ा सा बिरयानी मसाला है, जो आपके पास जो भी अवेलेबल हो मार्केट में जो मिलता है आप वो डालें, करीब 2 चम्मच। अब इन मसालों के साथ हम अच्छे से इसको पकाएंगे सिर्फ 2 मिनट के लिए। सो फ्रेंड्स, इसको 2 मिनट पकाने के बाद हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे, क्योंकि इसमें अभी हमें दही को ऐड करना है और दही खट्टा ना हो जाए, फटने ना लगे गरम में, इसलिए हम इसको थोड़ा ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। फ्लेम इसका ऑफ कर दिया है मैंने। और आते हैं अब नेक्स्ट प्रिपरेशन पे। तो अब बारी है, ये थोड़ा सा दूध है और इसमें मैंने ये केसर लिया है और थोड़ा सा ऐड कर देंगे, इसको तैयार कर लेंगे। अगर आपके पास केसर अवेलेबल नहीं हो या फिर अगर आप नहीं डालना चाहते हो तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। अब ये थोड़े लंबे लंबे चावल हैं जो बिरयानी के लिए इस्तेमाल में आते हैं, जैसे इंडिया गेट का बहुत अच्छा वाला राइस आता है, आप वो यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इस पे ये आपको ध्यान देना है कि आप जिस कप से या कटोरी से मेज़रमेंट करें, आप पानी भी उसी से लें, क्योंकि अगर आप 1 कप चावल यूज़ कर रहे हैं तो 1.5 कप पानी यूज़ करें। तो मैंने 3 कप अगर 3 कप मैंने ये लिया है चावल, तो हम 4.5 कप पानी यूज़ करेंगे उसी कप से। तो इस चावल को हम पहले अभी धो करके रख देंगे जब तक कि वो बिरयानी का वेजिटेबल ठंडा ना हो जाए तब तक। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये चावल मैंने भिगो के रख दिया था और अब बारी है इन जो सब्जी मैंने भून के रखा हुआ था उसमें अब दही ऐड करेंगे हम। थोड़ा मैंने ऐड किया हुआ है इसमें, इसको अच्छे से भून लेंगे, मतलब भूनना नहीं है, इसको हम मिक्स करेंगे। और ये अच्छे से मिक्स करने के बाद, और ये आपने देखा था मैंने इसको कढ़ाई में बनाया था, अब मुझे इस पूरे सब्जी को इसमें शिफ्ट करना होगा कुकर में, प्रेशर कुकर में, और बहुत तेज़ आंच पे इसको 2 सीटी लगानी है मुझे चावल के साथ में। तो आप देखें मैं किस तरह से डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, ये प्रेशर कुकर में इस पूरे मसाले के साथ जो सब्जी हमने तैयार करके रखा हुआ है इसको हम अच्छे से डाल देंगे। अब इसमें थोड़ा हम पनीर को ऐड करेंगे, ये भी ऑप्शनल है, अगर आप यूज़ ना करना चाहें तो आप नहीं भी यूज़ कर सकते हैं। इसको थोड़ा सा हम मिक्स करेंगे पनीर को। अब ये भुने हुए प्याज जाएंगे इसमें, जो हमने पहले से फ्राई करके, सबसे पहले वीडियो में हमने बनाना जब शुरू किया था तो पहले प्याज को ही मैंने फ्राई किया था। इसको अभी हम डाल देंगे। थोड़ी सी धनिया पत्ती जाएगी इसमें, अगर आपके पास मिंट लीव्स हो तो भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास कोरिएंडर लीव्स अवेलेबल था तो मैं वही यूज़ कर रही हूँ। अब इसमें जाएंगे चावल जो हमने धो के रखा हुआ है, इसको फैला करके डालेंगे। इसको कुछ इस तरह से हम फैला लेंगे। इस पे जाएंगे ये 2 जीरा लगा हुआ, 2 हरी मिर्च हमने रखा था, ये जाएंगे। ये भी ऑप्शनल है, अगर आप बहुत दिखाना बनाना चाहें तो आप स्किप कर सकते हैं। बाकी बचे हुए जो फ्राइड ऑनियन रह गए थे उसको भी हम इस पे डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके। इसमें थोड़ा सा नमक भी जाएगा।
थोड़ा कोरिएंडर लीव्स और हम डालेंगे ऊपर से, और थोड़ा सा फूड कलर भी जाएगा जो हमने पहले से रखा हुआ था। इसमें फूड कलर डालने से चावल का रंग बहुत ही अच्छा आता है। और लास्ट में बचा है हमारे पास, ये दूध में हमने केसर मिला करके फ्लेवर के लिए रखा होता है, एसेंस के लिए, तो ये हम डालेंगे। मैंने पानी को मेज़रमेंट करके रखा हुआ है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि अगर आप 1 कप राइस ले रहे हैं तो 1.5 कप वाटर यूज़ कीजिएगा, तो ये आपका मेज़रमेंट बिल्कुल सही आप फिट बैठेगा। तो ये अब हमारा रेडी हो गया है। अब इस कुकर को हम अच्छे से बंद कर लेंगे और हाई फ्लेम पे 2 सीटी लगाएंगे। तो फ्रेंड्स, इसमें 2 सीटी लग गए हाई फ्लेम पे। अब इसका फ्लेम हम बंद कर देंगे और इसको प्रेशर कुकर के ढक्कन के खुलने तक हम इंतज़ार करेंगे। तो फ्रेंड्स, अब हमारा इंतज़ार हुआ ख़त्म। यार, ये हमारे सामने है गर्मा गर्म बिरयानी। देखिए इसका लुक कैसा आ रहा है, इसका टेक्सचर कुछ ऐसा है। अब इसे हम थोड़ा सा ऐसे निकाल करके सर्व करेंगे। तो आइए सर्व करते हैं गर्मा गर्म। तो देखा फ्रेंड्स, ये है रेस्टोरेंट स्टाइल वेजिटेबल बिरयानी। दिख रहा है ना मज़ेदार? जितना दिख रहा है मज़ेदार, उससे भी ज़्यादा स्वादिष्ट है ये खाने में। तो ये रेसिपी आपको कैसा लगा? अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब. Do take very good care of yourself. Bye bye.